अबे साइड इधर का पूरा ट्रैफिक रोक दी, ये लोग को जाने दिए जा रहा, हम ही लोगों को रोका जा रहा था बार बार। बाप रे बाप, ये देखो जबरदस्ती के बीच में घुस रहे हैं। बहुत लंबा रोकी है भैया। जो लोग कह रहे हैं प्रयागराज में नहीं आ रही है पब्लिक, देख लो जाम देखो। बाप रे, हम लोगों को वहाँ कम से कम 7 बार रोकी ने, मतलब 7 रेड लाइट हम लोग रुके हैं वहाँ। 8वीं में जाके निकले, अब वो बेचारे माइक में बैठ के ऑफिस से चिल्लाए जा रहे हैं लोगों को निकलने, तो वो निकलने नहीं दे रहे हैं वहाँ के प्रशासन वाले। वाह, मजा आ गया, हालत खराब करा के अपनी।